डरावनी कहानी। रात के करीब 2 बजे थे। राकेश, एक अनुभवी ट्रक ड्राइवर, गहरी रात में अकेले हाईवे पर अपना ट्रक चला रहा था। रास्ता वीरान था, चारों ओर घना जंगल और हल्का कोहरा फैला हुआ था। वह जयपुर से दिल्ली जा रहा था और उसके ट्रक में भारी सामान लदा था। राकेश ने हाईवे पर कई डरावनी कहानियां सुनी थीं, लेकिन वह इन बातों पर ज्यादा विश्वास नहीं करता था। लेकिन आज की रात कुछ अलग थी। जैसे जैसे वह आगे बढ़ा, उसने सड़क के किनारे एक सफेद साड़ी पहने औरत को खड़े देखा। उसकी आंखें अजीब सी चमक रही थीं। राकेश ने सोचा कि कोई जरूरतमंद होगी, इसलिए उसने ट्रक रोक दिया और खिड़की से बाहर झांककर पूछा, कहाँ जाना है, बहन? औरत ने धीरे से कहा, आगे छोड़ देना, बस थोड़ी दूर तक जाना है। राकेश ने बिना ज्यादा सोचे दरवाजा खोल दिया और वह चुपचाप अंदर बैठ गई। लेकिन जैसे ही उसने ट्रक आगे बढ़ाया, उसके शरीर में अजीब सी सिहरन दौड़ गई। उसे महसूस हुआ कि ट्रक का भार अचानक बहुत ज्यादा बढ़ गया है, मानो उसमें सैकड़ों लोग बैठ गए हों। उसने बगल में देखा तो वह औरत वहां नहीं थी, लेकिन पीछे के शीशे में उसने देखा कि ट्रक के पीछे वाली सीट पर कई डरावने चेहरे उसे घूर रहे थे। सफेद आंखें, पीली झुर्रीदार त्वचा और अजीब सी मुस्कान। राकेश का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसने तुरंत भगवान का नाम लिया और ट्रक की स्पीड तेज कर दी। तभी उसके कानों में एक भयानक आवाज आई, तू बच नहीं पाएगा। अचानक सड़क के किनारे उसे एक पुराना ढाबा दिखा। उसने झट से ट्रक रोका और धड़धड़ाते हुए नीचे कूद गया। ढाबे का मालिक बाहर आया और बोला, क्या हुआ भाई, इतना घबराए हुए क्यों हो? राकेश ने कांपते हुए सारी बात बताई। ढाबे के मालिक ने गंभीर स्वर में कहा, तू बहुत किस्मत वाला है भाई। जिस हाईवे से तू आया, वहां सालों पहले एक ट्रक एक्सीडेंट हुआ था। उसी में एक औरत और कुछ लोग जलकर मर गए थे। तभी से उनकी आत्माएं वहां भटक रही हैं। कई लोगों ने उन्हें अपनी गाड़ी में बिठाया और फिर उनका कोई अता पता नहीं चला। राकेश के चेहरे का खून सूख गया। उसने सोचा कि अगर वह ढाबे पर नहीं रुकता तो शायद वह भी उन लोगों की तरह गायब हो जाता। उस रात उसने वहीं रुकने का फैसला किया और फिर कभी उस रास्ते से अकेले न जाने की कसम खाई। आज भी वो हाईवे वीरान रहता है और कहते हैं कि अगर रात के वक्त कोई वहां से गुजरे तो सफेद साड़ी में